हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरा प्रणाम। वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल जोशी फैमिली ऋषिकेश। तो काफ़ी मस्त धूप हो रखी है, तो हमने सोचा धूप में आज बनाते हैं खटाई। मैं आपको दिखाती हूँ। लहसुन और मिर्च थेचे तेजपत्र लूण पिसूँ। अब जब हम बनोला तब बतौलाते हैं। मेरा खट्टा तेल